ये है Redmi का Note 13 Pro 5G जो कि फास्टबूट मोड पर स्टक है। सर्विस सेंटर में इसमें सॉफ्टवेयर ट्राई किया गया बट ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई और क्योंकि ये आउट ऑफ वारंटी था इस वजह से सर्विस सेंटर ने कस्टमर को मदरबोर्ड चेंज करने का ऑप्शन दिया जो कि काफ़ी कॉस्टली था। फिर ये सेट हमारे पास आया और हमने एक बार कोशिश करी, कस्टमर का वही मदरबोर्ड रिपेयर हो गया और रिजल्ट आप सामने वीडियो में देख सकते हैं। मोबाइल रिपेयरिंग से जुड़ी और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।